लोग किया शाज़ोर बुक करवाने निकलते हैं, ये बुक करवा जाते हैं। हंडाई पोर्टर बुक करवाने निकलते हैं, ये बुक करवा जाते हैं। जैक बुक करवाने घर से निकल रहे हैं आजकल लोग और ये प्रोडक्ट बुक करवा के जा रहे हैं। ऐसी क्या खासियत है इसमें, कौन से ऐसे फीचर्स ऐड कर दिए, क्या चीज़ ऐड कर दी है, जानते हैं इस वीडियो में डिटेल के साथ। नया कलर रिवील मास्टर फोटोन हाईलैंडर के अंदर, जो कि अल्हम्दुलिल्लाह इस टाइम मार्केट के अंदर पीक पकड़ चुका है प्रोडक्ट, जिसके अंदर आपको टर्बो इंटरकूलर ABS ब्रेक 125 हार्स पावर यूरो 3 टेक्नोलॉजी आपको इसके अंदर मिल रही है। उसके अंदर माशाल्लाह एक नया कलर रिवील हमने कर दिया है। सो हटा दें फिर पर्दा, चेक करवाएं कौन सा कलर है और इसके बाद इस प्रोडक्ट का आपको कंप्लीटली रिव्यू जो है वो मैं आपको चेक करवाता हूँ। सो मेरे साथ 1 2 3, माशाल्लाह माशाल्लाह, ऑरेंज कलर के अंदर न्यू फोटोन मास्टर हाईलैंडर अल्हम्दुलिल्लाह लॉन्च हो चुका है। ठीक है, अभी अल्लाह के फजलो करम से इस टाइम ये वाला प्रोडक्ट मार्केट के अंदर एक पीक पकड़ चुका है। टॉप के ऊपर ये प्रोडक्ट जा रहा है, नंबर 1 प्रोडक्ट बन चुका है ये पूरे पाकिस्तान का, क्योंकि इसके जो फीचर्स हैं वो नेक्स्ट लेवल के इसके अंदर फीचर हमने दे दिए हैं। और उसके बाद ये वाहद पाकिस्तान का प्रोडक्ट है जिसके अंदर आपको मिलता है 125 हार्स पावर टर्बो इंटरकूलर और अकॉर्डिंग टू कस्टमर फीडबैक 15 से 16 की एवरेज इसकी रिकॉर्डेड की जा रही है, जो कि एक अनबिलीवेबल एवरेज है। ठीक है, चलाएं फिर इस प्रोडक्ट का, इस शानदार प्रोडक्ट का कंप्लीटली डिटेल के साथ रिव्यू करते हैं, जो कि डीजल के अंदर ये प्रोडक्ट आ रहा है। इस प्रोडक्ट के अंदर आपको एक ये वाला प्रोडक्ट मिलेगा फोटोन M290T, ये 2800 सीसी के अंदर है। ठीक है, ये वाला जो प्रोडक्ट है ये न्यू वेरिएंट है फोटोन का। वाइट कलर चाहिए वाइट मिल जाएगा, ऑरेंज फ्लेवर में चाहिए ऑरेंज फ्लेवर में मिल जाएगा, डेक के साथ चाहिए डेक के साथ मिल जाएगी, बगैर डेक के चाहिए तो बगैर डेक के मिल जाएगी। चलाएं फिर इस प्रोडक्ट का फोटोन हाईलैंडर का डिटेल के साथ रिव्यू करते हैं। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप इंस्टॉलमेंट में इस प्रोडक्ट को लेना चाहते हैं तो सिर्फ एक शनाख्ती कार्ड की कॉपी के ऊपर आपको ये मैं गाड़ी डिलीवर्ड कर दूंगा। चलाएं फिर देर किस बात की है, रिव्यू करते हैं। रिव्यू करने से पहले आपको एक चीज़ मैं दिखा दूं कि ऊपर जो एयर फेंडर है नेक्स्ट आपको किसी डील में नहीं मिलेगा, ये विदाउट एयर फेंडर ये गाड़ियां जो हैं वो डिलीवर्ड होगी। चलाएं फिर रिव्यू करते हैं इस प्रोडक्ट का। सबसे पहले फ्रंट लुक से हम स्टार्ट करते हैं। फ्रंट लुक अगर आप इसकी देखें तो इस कैलिब्रेशंस के अंदर आपको इस टाइम पाकिस्तान में कमर्शियल ट्रक के अंदर कोई भी प्रोडक्ट नहीं मिलेगा जिसकी फ्रंट लुक इस कैटेगरी की है। लाइक ये आप साइड के इसके पैनल आप ये देख सकते हैं, ये देखें, थोड़ा जूम करें इसको, ये देखेंगे मेटल के अंदर ये एक शेड दे दी गई है जो कि बहुत खूबसूरत लग रही है। उसके अंदर यहाँ पर एक फोटोन का एक बड़ा सा लोगो और साथ जनाब ये पट्टी एल्युमिनियम की दे दी गई है और एल्युमिनियम की मेटल की शीट इस तरफ भी दे दी गई है। ठीक है, और उसके बाद अगर हम इसकी खूबसूरती देखें तो मजीद इजाफा, फॉग लैंप्स इसकी खूबसूरती में मजीद इजाफा करते हैं। नीचे आपको एयर ग्रिल्स मिल जाती हैं और उसके साथ साथ इसकी लाइट्स का बड़ा कमाल है जी। इसकी जो लाइट्स हैं इसका बड़ा कमाल है। इसकी लाइट जो बेसिकली एक लाइट होती है ना ट्रक के अंदर जो सीधा रोड के ऊपर फ्लैट गिरती है, इसने रोड के ऊपर फ्लैट नहीं पड़ना, इसने फैल जाना है। ठीक है, इर्द गिर्द का 360 व्यू इस लाइट ने कवर करना है। ये इतनी कमाल की चीज़ है। अगले नंबर पर अगर हम चलें इस गाड़ी का इंटरनल रिव्यू करने से पहले जनाब हम इसका करते हैं क्या नाम लेते हैं, पहले अंदर से कर लें रिव्यू, फिर इसका चलें अंदर से फिर इसका हम रिव्यू करते हैं। और थोड़ी सी डिटेल में आपको मैं बता देता हूं, ये प्रोडक्ट 5200 kg 5200 kg ये प्रोडक्ट पास है। इसके ऊपर आप 5 टन तक आसानी से लोड डाल सकते हैं, कोई किसी किस्म की टेंशन नहीं है। 5 टन ये ऑफिशियली मोटरवे आपको पास मिलेगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं एक चीज़ आपको मैं बता दूं, अंदर का रिव्यू करने से पहले इसके साइड डोर से हम जरा स्टार्ट करते हैं। वो लेफ्ट साइड का डोर है, वहां पर आपको एक बटन, चारों डोर इसके चारों विंडो आपको इसकी पावर विंडोज जो है इसकी आपको वो पावर विंडोज मिलेंगी। ठीक है जी, और ये आप चेक कर सकते हैं, ये देखें पावर विंडो है, ये आपको मैं चेक करवा देता हूं। ये देखें, ये मैंने जैसे गाड़ी ऑन की, छोड़ दें आप बटन, मैं यहां से ऑपरेट करता हूं। इस तरफ करें जरा जूम, इधर जूम करें, यहां पर आपको ड्राइविंग साइड पर पूरा कंट्रोल मिल रहा है। ये देखें ऑटो, इससे पहले किसी ट्रक में नहीं ऑटो आपको मिलता।
लेफ्ट की तरफ जरा दिखाएं, लेफ्ट तरफ आजा, ये देखें ड्राइविंग साइड से मैं ऑपरेट कर रहा हूं, ऑटो डोर आपको इसके साथ जो है वो मिल रहे हैं। ये एक बड़ा शानदार फीचर है। अगले नंबर पर हम चलें तो फीचर्स की भंबाड़ है इसके अंदर। बताना शुरू करूं ना अगर सारे फीचर्स तो सुबह से शाम हो जाए, जेन्युइन बात है, इसके फीचर्स ना खत्म हो। किया, शाज़ोर, हुंडई जितने भी प्रोडक्ट है ना, ये सब की रिप्लेसमेंट के अंदर आपको ये प्रोडक्ट जो है वो आ गया है, जिसका नाम है फोटोन हाईलैंडर। चलाएं फिर चलते हैं आगे। लें जी, मार्केट के अंदर मेरे पास कोई बंदा कोई मार्केट में हुंडई पोर्टर लेने जा रहा है, कोई किया शाज़ोर लेने जा रहा है, वो ये वाली गाड़ी बुक अल्हम्दुलिल्लाह इस टाइम करवा रहा है। हुंडई पोर्टर, किया शाज़ोर के इतने को मैं रिव्यू कर चुका हूं कि लोग मार्केट घर से निकलते हैं हुंडई पोर्टर लेने, किया शाज़ोर लेने, लेकिन वो क्या करते हैं जी, ये प्रोडक्ट लेकर वो राजी बाजी वापस चले जाते हैं। सो स्टार्ट करें अगर हम इसके अंदर का डिटेल के साथ रिव्यू। जो डैशबोर्ड है, इस कैटेगरी के जो फीचर्स हैं आज से पहले ना किसी प्रोडक्ट में आए हैं और ना ही आइंदा किसी प्रोडक्ट में आएंगे मार्सवाई फोटोन के अंदर। सो आए आपको मैं इसके फीचर्स आपके साथ डिस्कशन इसके करता हूं। सो सबसे पहले अगर हम चेक करें तो इसका स्टीयरिंग इलेक्ट्रॉनिक पावर स्टीयरिंग है। इसका स्टीयरिंग सादा नहीं है, मैं आपको चेक करवा देता हूं। और बड़ी बात, आपने क्लच दबाना है तो इस प्रोडक्ट ने स्टार्ट होना है। सो इलेक्ट्रॉनिक पावर स्टीयरिंग है। इलेक्ट्रॉनिक पावर स्टीयरिंग के साथ साथ आपको इसका स्टीयरिंग एक ट्रक के अंदर आपको मल्टीमीडिया साथ सारा मिल रहा है। ये मल्टीमीडिया इलेक्ट्रॉनिक पावर स्टीयरिंग है, लाइक जैसे कार्स के अंदर आता है ना, आप कॉल वगैरह यहाँ से सुन सकते हैं। एलसीडीज के साथ कॉन्ट्रैक्ट है, जेन्युइन पैनल इसके अंदर आपको मिल जाता है, एलईडी पैनल इसके साथ कनेक्टेड है। आप हर चीज़ अपने स्टीयरिंग से कंट्रोल कर सकते हैं। प्री इंस्टॉल इसके अंदर आपको पैनल मिल जाता है। और रिवर्स कैमरा, ये चेक करें ज़रा, रिवर्स कैमरा आपको इसके अंदर मिल रहा है। और ये रिवर्स कैमरे के साथ साथ आपको इसके अंदर आपको पार्किंग सेंसर्स भी मिल जाते हैं। ठीक है, मुकम्मल, यानी कि एक छोटा पैकेज है नहीं, बड़ा पैकेट है और बड़ा ही धमाका है अल्हम्दुलिल्लाह ये वाला ना। और उसके साथ अगर हम गौर करें तो 2 USB पोर्ट, ट्रकों के अंदर एक नहीं होता, इसके अंदर 2 USB पोर्ट दे दी गई हैं और 2 इसके ग्लव्स कंसोल बॉक्स हैं। यहाँ पर भी आपको स्पेस मिल रही है और उसके बाद आपको यहाँ पर भी आपको एक प्रॉपर्ली स्पेस मिल रही है। सीट्स इसकी बड़ी शानदार है। यहाँ पर आपको इसका लाइटर, सिगरेट लाइटर केस आपको इस ड्राइविंग सीट के साथ मिल रहा है। स्पोर्टी सीट्स हैं इसकी, सादा सीट्स आपको नहीं मिलती, एक स्पोर्टी लुक प्रोवाइड करती है इसकी सीट्स। चलाएं अभी इसका फिर डिटेल्ड कैबिन का रिव्यू जो है वो रह गया, वो करते हैं। पीछे से डेक चेक करते हैं जनाब। इसका डेक का साइज़ क्या है वो मैं आपको बता दूं। डेक जो है जनाब आपको इसका मिलेगा, ये ऑरेंज फ्लेवर है, इसमें वाइट कलर भी आपको मिल जाता है। डेक मिलता है जनाब इसका 12 फुट का। ठीक है, इस टाइम आपको जो अगर आप डाले के बगैर लेते हैं, डेक के बगैर, तो डेक के बगैर आपको 2 लाख रुपये गाड़ी सस्ती मिल जाती है। ठीक है, अगर डेक चाहिए तो डेक की कीमत अलग कंपनी लेती है, साथ डेक भी आपको मिल जाता है, लेकिन डेक वाली गाड़ी में थोड़ा टाइम लग जाता है। डाले के बगैर अगर करते हैं तो गाड़ी आपको फौरी मिल जाती है। अगले नंबर पर अगर हम इसके टेक्निकली पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, तो इसके टायर्स के ऊपर बात करें, जो मेन चीज़ है गाड़ी टायरों के सर पे होती है। ठीक है, और इसके जो टायर्स हैं, टायर्स आपको इसके जनाब मिल रहे हैं, ये ज़रा चेक करें, ये 650/16 का टायर है, ये इम्पोर्टेड तारों वाला टायर है। आपको ये टायर चेंज करवाने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं पड़ेगी, बिकॉज ये इम्पोर्टेड टायर्स है। ठीक है, और यही टायर्स आपका 5 से 6 टन लोड के अंदर आपका सूटेबल है, आपका ये टायर चलेगा। यहाँ से आपके एक बड़ा एक्सपेंस सेव होता है। अगले नंबर पर मैं इसकी ट्रांसमिशन की बात करूँ, भाई खाना पूरी लगी हुई है मार्केट में। वाहद ये फोटोन कंपनी है जो आपको फोटोन हाईलैंडर के अंदर आपको ZF की ट्रांसमिशन दे रही है। यू नो ZF वो ट्रांसमिशन है जो यूटोंग बसेस के अंदर इस्तेमाल हो रही है। आप अगर इसके इंजन की क्वालिटी, बिल्डअप क्वालिटी देखेंगे, आपको ये हर तरफ से पैक मिलेगा। ये देखें ऊपर ये फोम लगाया हुआ है, और कोई चांस ही नहीं कहीं पर पानी स्टे कर जाए, कोई जंगाल लग जाए। और इसकी ट्रांसमिशन इतनी को स्मूथ है कि आपकी सोच है। ठीक है जी, लें जी, ये एक माइनर सा रिव्यू मैंने किया आपके साथ फोटोन हाईलैंडर का। अगर आप इस प्रोडक्ट को हासिल करना चाहते हैं तो नीचे